अगर आपके बच्चे को कफ, सर्दी, जुकाम, खांसी या बलगम या सोते वक्त उसको बहुत ज्यादा उसकी कफ की आवाज आती है, तो आपको क्या क्या करना चाहिए। इस वीडियो में हम उन चीजों के बारे में बात करेंगे कि आप घर पे ऐसी क्या क्या चीजें कर सकते हैं जिससे आपके बच्चे को बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा और वो आराम से सो सकता है। क्योंकि बच्चे को जब भी ऐसा प्रॉब्लम होता है, बहुत स्टफ हो जाती है उसकी नोज, क्योंकि जो कफ है वो बहुत ज्यादा नाक में भर जाता है, थ्रोट में आ जाता है काफी ज्यादा, तो बच्चे को सोने में भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है। या बच्चा बहुत ज्यादा कफ कर रहा है, बहुत ज्यादा खांस रहा है, तो भी बच्चा रात को आराम से सो नहीं पाता है। तो ऐसे में एकदम से हमें चाहिए होता है कि कुछ हमें होम रेमेडीज कर सके जिससे हमारे बच्चे को आराम मिल सके और वो आराम से सो सके। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी चीज के ऊपर में। सो माय नेम इज दीक्षा एंड वेलकम टू मॉम किड एक्सप्रेस। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के बाद में अगर वीडियो अच्छा लगे या हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। पहले बात करते हैं उन बच्चों की जो कि अभी 6 महीने से छोटे हैं। जैसे कि हम जानते हैं 6 महीने से छोटे बच्चों को हम कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं दे सकते हैं सिवाय ब्रेस्ट मिल्क के। तो 6 महीने से छोटे बच्चों के लिए हम कुछ अलग चीजें बताएंगे और 6 महीने से ऊपर के बच्चों के लिए हम कुछ अलग चीजें बताएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं 6 महीने से छोटे बच्चों के लिए। लेकिन यहाँ पे एक चीज और ध्यान देने की चीज है कि जो होम रेमेडीज मैं बता रही हूँ वो आपको 3 महीने से पहले के बच्चों के लिए यूज नहीं करनी है। ज्यादातर 3 महीने से छोटे बच्चों को जुकाम खांसी वगैरह नहीं होता है, लेकिन अगर होता भी है तो आप डायरेक्टली डॉक्टर से कंसल्ट करें। ये जो मैं बता रही हूँ सबसे पहले वो मैं बता रही हूँ 3 मंथ से 6 मंथ के बच्चों के लिए। लेकिन ये सारे जो टिप्स हैं वो आप 6 महीने से ऊपर के बच्चों के लिए भी डेफिनेटली यूज जरूर कीजिएगा, उनके लिए भी काफी ज्यादा हेल्पफुल है ये सारी चीजें। सबसे पहली जो चीज है वो है अजवाइन की पोटली बना के रखना। अजवाइन जो होती है जिसको हम कैरम बोलते हैं, कैरम सीड्स बहुत ज्यादा अच्छी होती है, उसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है। तो आप क्या कीजिए, उसको ड्राई रोस्ट कर लीजिए तवे पे या किसी भी पैन में, और एक कॉटन के कपड़े में इसको आप बांध लीजिए। फिर उसके बाद में आप बच्चे की चेस्ट पे, बच्चे के फीट पे, पाम पे और बैक पे थोड़ी सी आप इसकी सिकाई कर दीजिए। इससे क्या होगा, और आपको एक चीज ध्यान देनी है कि बच्चे की चेस्ट पे आपको डायरेक्टली चेस्ट पे आपको नहीं सिकाई करनी, एक कपड़े की लेयर के ऊपर से आपको सिकाई करनी है। आप हाथ और पैर पे डायरेक्टली ऐसे सिकाई कर सकते हैं। उसके बाद में आप इस पोटली को बच्चे की बेड के पास में रख दीजिए, बिल्कुल सरहाने के थोड़े पास में रख दीजिए, बट ध्यान रखिएगा कि नोज से थोड़ा ऊपर ही हो, मतलब नोज के एकदम आसपास ना हो कि बच्चा करवट ले और उस पे उसकी पोटली पे उसकी नोज जाए। इस तरह से नहीं होना चाहिए, बट ऐसा होना चाहिए कि जो उसकी फ्रेग्रेंस है वो थोड़ी थोड़ी बच्चे को मिलती रहेगी, उसकी जो खुशबू है वो बच्चे को थोड़ी थोड़ी आती रहे। जो अजवाइन की जो फ्रेग्रेंस है वो धीरे धीरे जब बच्चे की ब्रीथ के साथ में बच्चे की बॉडी में जाने लगती है, जो म्यूकस है वो धीरे धीरे पिघलने लगता है। या तो जो मेल्टेड म्यूकस है वो पॉटी के थ्रू निकल जाता है, या फिर वो कभी वॉमिट के थ्रू भी निकल जाता है। तो अगर आपका बच्चा खांसते खांसते वॉमिट भी कर रहा है तो इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। कई बार जो कफ है, जो बलगम है, वो खांसते खांसते वॉमिट के थ्रू भी निकल जाता है। सो आप एक ये चीज ट्राई कर सकते हैं। ब्रेस्ट फीड का आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है, थोड़े थोड़े इंटरवल पे आपको बच्चे को फीड कराते रहना है। हम सब जानते हैं कि 6 महीने से छोटे बच्चों के लिए सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है ब्रेस्ट मिल्क। ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू उसको सारे न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, विटामिन्स, प्रोटीन्स, आयरन, सारी चीज़ों जो उसको है वो ब्रेस्ट मिल्क से मिलती हैं। तो आपको ब्रेस्ट मिल्क का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। अगर आप फॉर्मूला मिल्क भी दे रहे हैं अपने बच्चे को तो फिर भी कोशिश कीजिए कि अगर आपके बच्चे को बीमार है, कुछ उसको बुखार है, सर्दी खांसी जुकाम है, कुछ भी ऐसी चीज़ें, तो आप कोशिश कीजिए कि उसको ज़्यादा अमाउंट में ब्रेस्ट मिल्क देने का। आप क्या कर सकते हैं, सलाइन ड्रॉप ले सकते हैं मार्केट से, आप वो डाल सकते हैं। सलाइन ड्रॉप बेसिकली होता कुछ नहीं है, वो सॉल्ट बेस्ड वाटर होता है। फिर क्या कीजिए, आप अपने बच्चे की नोज में डाल दीजिए ये सलाइन ड्रॉप, थोड़ा सा जो उसका सर है वो थोड़ा ऊपर की तरफ उठा दीजिए, जिससे कि वो जो ड्रॉप है वो पूरा बाहर ना निकल जाए, थोड़ा सा उसके अंदर नोज में जाएगा। तो क्या होगा, जो म्यूकस है, जो कफ है ना, वो थोड़ा पिघलने लगेगा, तो बच्चे की जो नोज एकदम क्लियर हो जाएगी, बच्चे को ब्रीथ करने में काफी आसानी होगी। तो इसके लिए सलाइन ड्रॉप बहुत ज्यादा अच्छा रहता है। अगर आपके बच्चे की जो नोज है वो काफी ज्यादा स्टफी हो रखी है, बहुत ज्यादा उसमें कफ जमा हो रखा है, तो इस केस में आप सलाइन ड्रॉप डाल सकते हैं। अच्छे सलाइन ड्रॉप्स के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जो कि अमेजोन वगैरह पे अवेलेबल। आप क्या कर सकते हैं, आप विक्स बेबी रब अप्लाई कर सकते हैं। विक्स जो है वो बेबीज की अलग आती है, तो आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको फिर से अगेन बहुत ज्यादा ये कोशिश करनी कि नोज के, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि नोज में लगा देते हैं,
आपको विक्स कभी भी नोज में नहीं लगानी चाहिए। आपको क्या करना है, ये विक्स को बच्चे को पैरों में लगानी है, ठीक है। उसके बाद में अगर सर्दियां हैं तो आप उसको वुलन की सॉक्स पहना दीजिए, और अगर गर्मियां हैं तो आप कॉटन की सॉक्स पहना दीजिए थोड़ी देर के लिए। वहीं आप हाथों में थोड़ा सा मल दीजिए। जो बच्चों के मिटन्स आते हैं आप मिटन्स पहना सकते हैं बच्चों को, लेकिन अगर आपका बच्चा बड़ा है तो आपको मिटन्स की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप बच्चों को हाथों में मिटन्स भी पहना सकते हैं। और थोड़ा सा आप चेस्ट पे रब कर दीजिए इस विक्स को। तो इससे क्या होगा, बच्चे का जो कफ है वो बहुत जल्दी थोड़ा उसको आराम मिलने लगेगा, और वो आराम से ब्रीद कर पाएगा, जिससे कि बच्चा आराम से सो सकता है। तो इसके लिए आप ये भी एक अप्लाई करके देख सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, सरसों के तेल में थोड़ा सा लहसुन को अच्छे से कट करके सरसों के तेल में अच्छे से उसको फ्राई कर लीजिए अच्छे से, एकदम डार्क ब्राउन हो जाएगा जब लहसुन, तो सरसों के तेल को आपको स्टेन कर लेना है, छान लेना है। फिर उसके बाद में जब सरसों का तेल जो है वो थोड़ा ठंडा हो जाएगा, हल्का सा गुनगुना रहेगा, तब आपको बच्चे की चेस्ट पे, नेक पे, बैक पे, पीठ पे और हाथों में और उसके पैरों में आप इसको मल दीजिए इस तेल को। इससे भी बच्चे का जो कफ है ना वो बहुत जल्दी निकलने लगता है, म्यूकस बहुत जल्दी पिघलने लगता है और बहुत ही जल्दी बच्चे को आराम मिलने लगता है। आप बच्चे को हल्की सी स्टीम दे सकते हैं। इस तरीके के स्टीमर्स आते हैं मार्केट में, आसानी से अवेलेबल है। मैं लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं मैं सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो आप इस तरीके के स्टीमर खरीद के आप क्या कर सकते हैं, अपने बच्चे को अपनी गोदी पे बिठाइए थोड़ा सा, और जो स्टीमर है उसको थोड़ा सा दूर रख के बच्चे को स्टीम देने की कोशिश कीजिए। बस इतना कि हाँ बच्चे को थोड़ा थोड़ा स्टीम लगे, बहुत ज्यादा उसको नहीं देनी, थोड़ी देर बाद आपको हटा लेना है। इस तरह से आपको बच्चे को स्टीम देना है। आपको ये जो प्रोसेस है वो 10 से 15 मिनट करना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे के लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है तो आप बाथरूम में भी बच्चों को स्टीम दे सकते हैं। वो कैसे, आप थोड़ा एकदम गीजर ऑन करके जो गर्म पानी है वो एकदम चालू कर दीजिए या शावर चालू कर दीजिए। तो उससे क्या होगा, जो स्टीम है ना वो पूरे बाथरूम में धीरे धीरे भरने लग जाएगी, और उसके बाद में आप बच्चे को 10 से 15 मिनट के लिए उधर बाथरूम में रखिए। जिससे क्या होगा, स्टीम है जब बच्चे के सांस लेने के साथ साथ बच्चे की बॉडी में जाएगी तो अगेन जो कफ है वो पिघलने लगेगा और बाहर आ जाएगा। आप बच्चे को सेफ्रॉन दे सकते हैं, केसर दे सकते हैं दूध वगैरह में मिला करके, या किसी चीज में सूप वगैरह में भी मिला के दे सकते हैं। ड्राई फ्रूट पाउडर जब आप बच्चे के लिए बना के रखते हैं तो आप उसमें सेफ्रॉन जरूर इंक्लूड करिए। उससे क्या होता है, बच्चे का उसकी जो सेफ्रॉन की जो तासीर है वो हल्की सी गर्म होती है, तो जो कफ वगैरह है, सर्दी वगैरह है, वो बहुत ही जल्दी हट जाता है। और सेफ्रॉन जो है वो इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, तो जिसके कारण क्या होता है, बच्चे की बॉडी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है, हील कर लेती है अपने आप को, और जो कफ वगैरह है वो बिल्कुल बहुत जल्दी ही चला जाता है। जो आप सेफ्रॉन दे सकते हैं। आप 6 महीने से छोटे बच्चों को सेफ्रॉन का पानी जो है वो रब कर सकते हैं। सेफ्रॉन को 10 से 15 मिनट के लिए थोड़ी सी गुनगुने पानी में डुबो के रख दीजिए। जब सेफ्रॉन का जो एसेंस है वो उस पानी में आ जाएगा तो उस पानी को आप बच्चे के चेस्ट पे, बैक पे, थोड़ी सी आप नोज पे भी अप्लाई कर सकते हैं, थोड़ा सा थ्रोट पे, हाथों पे और पैरों पे नीचे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो आप वहीं सेफ्रॉन को दूध वगैरह में या किसी सूप में या किसी भी चीज में आप मिक्स करके दे सकते हैं। अगर आपको बच्चे को 1 से 2 ही सेफ्रॉन के थ्रेड्स देने हैं, उससे ज्यादा नहीं देने हैं। अगर आपके बच्चे 6 महीने से बड़े हैं तो आपको ध्यान देना है कि आप बहुत ज्यादा उनको लिक्विडी डाइट्स दें। ऐसी डाइट्स हैं जो एक तो वो बहुत जल्दी पचा लें और तुमको साइड में हो, जैसे कि आप थोड़ा सा उनको सूप दे सकते हैं। दूध वगैरह दी तो उसमें सेफ्रॉन जैसे कि मैंने बताया वो मिला के दे सकते हैं, थोड़ा सा गुनगुना दूध दे सकते हैं। दाल वगैरह दे सकते हैं उनको, थोड़ी सी गुनगुनी दाल दे सकते हैं। इस तरीके से आप लिक्विड चीजें देंगे तो बच्चे बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे, उनका कफ एंड कोल्ड बहुत ही जल्दी चला जाएगा। अगर आपके बच्चे को बहुत ज्यादा खांसी हो रही है तो कई बार क्या होता है, खांसते खांसते जो थ्रोट है ना वो बहुत ही ज्यादा छिल जाता है, बच्चे को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है कुछ भी खाना स्वॉलो करने में। तो आप ऐसे में क्या कर सकते हैं, आधा छोटी चम्मच जो है वो शहद बच्चे को खाने के लिए दे सकते हैं सोने से पहले। उससे क्या होगा, थ्रोट पे थोड़ी सी सूदिंग सी हो जाएगी उस हनी की वजह से, शहद की वजह से। तो बच्चे का जो थ्रोट है ना वो रात में काफी हील हो जाएगा, उतना छिला छिला नहीं रहेगा जितना पहले था खांसने की वजह से। तो आप बच्चे को आधा छोटी चम्मच जो है वो शहद दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे की जो नोज है वो बहुत ही ज्यादा उसमें कफ भरा हुआ है और बच्चे को ब्रीथ करने में काफी प्रॉब्लम हो रही है, तो आप कोशिश कीजिए कि थोड़ा सा प्लो वगैरह लगा दीजिए 1-2 दिन के लिए। तब तक वो जो उसका सर है वो थोड़ा ऊपर रहेगा ना, तो बच्चे को ब्रीथ लेने में थोड़ी सी आसानी रहेगी। तो आप प्लो यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा काफी छोटा है तो आप प्लो नहीं यूज करेंगे। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है और गागल्स वगैरह कर सकता है तो आप थोड़े से पानी में नमक डाल के भी उसको गागल करने के लिए कह सकते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है बच्चों को, अगर म्यूकस वगैरह, बड़ों के लिए भी काफ़ी अच्छी रेमेडी है ये। आप बच्चों को सूप वगैरह दे सकते हैं पीने के लिए। मैंने बताया कि गुनगुना सूप बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। वेजिटेबल सूप दे सकते हैं आप, कोई भी पालक वगैरह का दे सकते हैं, मिक्स वेजिटेबल दे सकते हैं, फिर टमाटर का सूप दे सकते हैं। बहुत सारे सूप्स आप बच्चों को दे सकते हैं जो कि बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। लेकिन अगर आपको बच्चे को अभी जो
जो मैं बताने वाली हूँ उनमें से कुछ भी ऐसे सिम्टम्स आपको दिखते हैं तो आपको फौरन डॉक्टर के पास जाना ही है। जैसे कि अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे का फीवर बढ़ता जा रहा है और कंट्रोल नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इवन दो अगर आप कुछ मेडिसिन भी दे रहे हो जो कि डॉक्टर्स जनरली देते हैं कि आप ये वाली मेडिसिन दे सकते हैं जब भी बच्चे को फीवर आए, उसके 6 घंटे के अंदर भी अगर बच्चे को फिर से फीवर चढ़ रहा है, बार बार जल्दी जल्दी फीवर आ रहा है, तो आप ज़रूर डॉक्टर को दिखाएं। अगर आपका बच्चा यूरिन पहले के कंपेयर में कम जा रहा है, मतलब सूसू पहले जितना जाता था उससे कम जा रहा है, ज़रूर आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए, क्योंकि ये एक साइन होता है डिहाइड्रेशन का कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी हो रही है। इस केस में आपको फौरन डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अगर बच्चे को सोने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हो रही है, उसको ब्रीथ करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है उस कफ वगैरह की वजह से, तो आप प्लीज़ डॉक्टर से जाके बात कीजिए। डॉक्टर प्रॉपर उनको मेडिसिन या ड्रॉप्स वगैरह देंगे जिससे कि बच्चा बहुत जल्दी रिकवर कर जाएगा। अगर ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो आप ये होम रेमेडीज़ अप्लाई करके देख सकते हैं, डेफिनेटली बच्चे को हेल्प मिलेगी। और आप अपने बच्चे के लिए क्या क्या होम रेमेडीज़ यूज़ करते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। भी घर पे छोटे बच्चे हैं और ये वीडियो उनको हेल्प कर सकते हैं तो आप डेफिनेटली उनके साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, इस तरीके की और भी वीडियोस मैं मेरे चैनल पर लेके आती रहती हूँ। थैंक यू फॉर क्लिकिंग दिस वीडियो, आई होप यू लाइक इट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।